All right, let's see this particular sum, how to deal with this one. You see, the same thing we will do, we will separate the numerator part from the whole fraction. So this will appear like 10 into 1 upon x plus y plus 2 into 1 upon x minus y is equals to 4. Okay, and similarly, if I will follow the same thing for the second equation, the 15 will be separated, 15 into 1 upon x plus y minus 5 into 1 upon x minus y is equals to minus 2. Okay, and now we can identify the common part over here. This 1 upon x plus y, 1 upon x plus y, this is the common part. And another common part, you can easily identify that 1 upon x minus y and the 1 upon x minus y. Okay, so what we will do, we will convert this sum from x and y in the other form or in the other variables. And for that, we will say, let's assume this common part 1 upon x plus y, we will give it as a, and 1 upon, you can name or you can give other variables also, x minus y is equals to b. Okay, so let's re-substitute these values. Okay, chalo, let's see. So after substitution, what we will get here, we will get 10 into a, so this is your 10 into a plus 2 into b is equals to 4. So the final equation that we will get is 10a plus 2b is equals to 4. We will name it as equation number 3. Okay, now we have bring this sum from x and y to a and b. Okay, similar substitution we will do over here. ठीक है, a और b यहाँ पे गया, अभी इधर का देखते हैं, चलो. So here we will get 15 into a minus 5 into b is equals to minus 2. So we will get 15a minus 5b is equals to minus 2. This you will name it as equation number 4. Okay, equation number 4. So in this way we are having equation number 3 and equation number 4. ठीक है, so we can solve these equations afterwards and we will get the values of a and b. So chalo, let me solve this equation for you. 10a plus 2b is equals to, and here it is 15a. So chalo, let me help you to solve these equations. What can we do? We are going to use our basic rules or basic steps to solve these equations. Okay, so we are having the very first rule, which says that decide the one variable which you want to cancel first. Now if you will see carefully, yaha pe 10 and 15 ko equate karna, theek hai, actually hum log dekhne jayenge to we can talk about this 30, because 10 ke table mein bhi 30 aata hai और 15 के टेबल में भी 13 आता है. सो 13 हम लोग उसका एलसीएम पकड़ के चलेंगे, तो 10 को 30 बनाने के लिए हम लोग को 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और 15 को 30 बनाने के लिए हम लोग को 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. ठीक है, तो ये एक लॉजिक हो सकता है कि अगर आप ए वेरिएबल को डिसाइड करते हो तो. लेकिन मान लो ये सब आपके दिमाग में आया ही नहीं, आपका दिमाग पूरा ब्लैंक हो गया. ठीक है, और आपको ये सब एलसीएम वगैरह ये सब 30 वगैरह कुछ सूझा ही नहीं, तो क्या करेंगे? तो हम लोग ये जो अपना ए वेरिएबल है इसको रिजेक्ट कर देते हैं. ठीक है, मतलब ए से सॉल्व नहीं करेंगे, वी विल टेक द वेरिएबल बी. ठीक है, चलो अभी बी पे देखते क्या है. सो टेक दिस वेरिएबल बी, ये मुझे कैंसिल करना है. एंड नाउ यू विल सी हियर, इट इज 2 रिटर्न ओवर हियर एंड इट इज 5 रिटर्न ओवर हियर. अब देखो, ये केस हम लोगों ने इसके पहले भी डिस्कस किया था कि 2 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो 5 नहीं बनने वाला है, और 5 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो 2 नहीं बनने वाला है. तो
ऐसे सिनेरियोज में हम लोग क्रॉसिंग करते हैं, मतलब जहाँ पे 2 है वहाँ पे 5 से मल्टीप्लाई करेंगे और जहाँ पे 5 है वहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अपने को मल्टीप्लाई बाय 5 करना है, याद रखो, क्रॉसिंग क्रॉसिंग ऊपर का उठा के नीचे, नीचे का उठा के ऊपर, और यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई करना है। सो व्हाट विल बी आर स्टेटमेंट्स इन दैट केस, वी हैव टू राइट द 2 स्टेटमेंट्स इन दैट केस। द वेरी फर्स्ट स्टेटमेंट विल कम एज मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर 3, ओके, बाय 5। सो दैट इक्वेशन विल बिकम, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी राइट दैट इक्वेशन फॉर यू गाइज, एक्चुअली इट इज राइट इन फ्रंट ऑफ यू बट इट इज अ पार्ट ऑफ प्रेजेंटेशन। सो 5 से मल्टीप्लाई करने के बाद थोड़ा मैं डायरेक्टली करता हूँ, अभी इतना सब हम लोगों ने सम सॉल्व किया है तो थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगा। 5 से यहाँ पे मल्टीप्लाई किया एल एच एस ऑल्सो एंड ऑन आर एच एस ऑल्सो, सो यू विल गेट 50 ए प्लस 5 टू 10 बी एंड हियर वी विल गेट 5 4 20। सो दिस इज द अनदर इक्वेशन, वी विल नेम इट एज इक्वेशन नंबर 5 एंड ऑल्सो वी हैव टू डू द मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन ऑन द इक्वेशन नंबर 4 ऑल्सो। सो मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर 4, ओके, बाय 2, ठीक है ना। चलो तो वी विल राइट दिस इक्वेशन एज इट इज, 15 ए माइनस 5 बी इज इक्वल्स टू माइनस 2 एंड देन आफ्टर मल्टीप्लीकेशन आई एम डायरेक्टली राइटिंग द रिजल्ट, ओके। सो दिस विल बिकम 30 ए माइनस 10 बी एंड हियर 2 टू जो -4। सो दिस यू विल नेम इट एज इक्वेशन नंबर 6 एंड नाउ गाइज यू हैव टू सॉल्व द इक्वेशन नंबर 5 एंड 6, ओके। सो दिस पर्टिकुलर सम इज क्वाइट बिग सम, ओके। सो अभी देखो बी का कोएफिशिएंट सेम हो चुका है, अभी साइंस के बारे में देखो, साइंस यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, मतलब साइन डिफरेंट है, तो ऐड करना पड़ेगा अपने को, ठीक है। चलो कम से कम ये तो ईजी दे दिया, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, ऐड इक्वेशन नंबर 5 एंड 6, ठीक है, ऐड इक्वेशन नंबर 5 एंड 6 करेंगे। चलो करते हैं, 50 ए प्लस 10 बी, ओके, एंड यहाँ पे आएगा 30 ए माइनस 10 बी, ठीक है, ऐड करना है अपने को, 50 प्लस 30 ए दैट इज योर 80 ए, ये तो आंसर 0 आना है, ठीक है ना, और ये 20 माइनस 4 क्या हो जाना है, 16 हो जाना है, और फिर आपको क्या मिलेगा वैल्यू यहाँ पे, 80 ए इज इक्वल्स टू 16, ये 80 नीचे चला जाएगा, तो यू विल गेट ए इज इक्वल्स टू 16 अपॉन 80। टेबल अपने को बायट है 16 5 जा, तो यहाँ पे ए का वैल्यू मिल गया दैट इज 1 अपॉन 5। ओ माई गॉड, इतना मेहनत करने के बाद अब जाके ए का वैल्यू मिला है, तो अभी ए का वैल्यू उठा के अपने को बी का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो फाइंड आउट करो, ऐसा इक्वेशन फाइंड आउट करो कि जो ए और बी के टर्म्स में हो और थोड़ा सा सिंपल सा लगे, सादा सा सिंपल सा लगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कितने इक्वेशंस है, पहले बात वो भी डिस्कस कर लेते, चलो ए और बी वाले कितने इक्वेशंस है, ये देखो, ये एक रहा ए और बी वाला इक्वेशन, इक्वेशन नंबर 3, फिर ये रहा इक्वेशन नंबर 4, ठीक है, फिर ये रहा इक्वेशन नंबर 5, फिर ये रहा आपका इक्वेशन नंबर 6। तो ऐसे ये 4 इक्वेशंस है ए और बी टर्म में, तो अपने को देखो ये वाला सिंपल लग रहा है, तो वी विल यूज दैट पर्टिकुलर इक्वेशन टू गेट द वैल्यू ऑफ बी, ओके। चलो तो यहां पे आई विल ट्राई टू मेंशन हियर, पुट ए इज इक्वल्स टू 1/5 इन इक्वेशन नंबर 3, ओके। चलो केयरफुली पुट करेंगे, 10 ए प्लस 2 बी इज इक्वल्स टू 4। तो ए और 10, जैसे कि मैंने बताया था, देर इज अ हिडन मल्टीप्लीकेशन, तो यहाँ पे क्या होगा, 10 इंटू 1/5, ठीक है, प्लस 2 बी इज इक्वल्स टू 4, ये डिवीजन हो जाएगा, 5 2 जा 10, तो ये कुछ ऐसे दिखेगा, 2 प्लस 2 बी इज इक्वल्स टू 4। फिर जिसका वैल्यू फाइंड आउट करना है उसे अकेला छोड़ो, सो वी विल सेंड 2 ऑन अदर साइड, व्हाट वी विल गेट, 2 बी इज इक्वल्स टू 4 माइनस 2,
after that we will get 2b is equals to 4 minus 2 is 2 and then we will send the 2 over here. ये ऐसे एग्जाम में लिखना नहीं है मेरे पास, अभी स्क्रीन छोटा है इसके लिए मैं ऐसे लिख रहा हूँ. 2 अपॉन 2 एंड द आंसर विल गेट बी इज इक्वल्स टू 1. ठीक है, सो इन दिस वे यू विल गेट द वैल्यू ऑफ ए एंड बी. ओके, बट वेट, दिस इज नॉट द एंड ऑफ सम. ठीक है, इसके आगे भी बहुत है. चलो, तो वंस वी गेट द वैल्यू ऑफ ए एंड बी वी विल रिकॉल आर सब्स्टिट्यूशंस. ठीक है, क्योंकि एक्चुअल सम में तो एक्स और वाई है, ए और बी नहीं है. ठीक है, तो चलो ए का वैल्यू हम लोग पुट करेंगे. एंड गाइज इंटरेस्टिंगली देखो अभी यहाँ पे क्या होने वाला है. यहाँ पे वी विल सिंपली डू द क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बिकॉज उसका ही स्कोप दिख रहा है यहाँ पे. तो 1 इंटू एक्स प्लस वाई, ओके, 1 इंटू डॉट मतलब इंटू एक्स प्लस वाई, या तो मैं इधर क्रॉस कर देता हूँ. ठीक है, एंड यहाँ पे आएगा 5 इंटू 1. ऑलराइट, सो दिस 1 इंटू एनीथिंग इज सेम थिंग, राइट? तो एक्स प्लस वाई विल रिमेन एज इट इज एंड 5 वन 5. सो देखो और एक इक्वेशन मिल गया भाई, वैल्यू निकल ही नहीं रही है, और एक इक्वेशन मिल गया. तो अभी लास्ट टाइम जो आपने इक्वेशन को नाम दिया था दैट वॉज द 6th इक्वेशन, राइट? तो अभी इसको नाम देना पड़ेगा, दिस इज योर 7th इक्वेशन. ओके, अभी बी को पुट करो, बी अभी पुट करना बाकी है. 1 अपॉन एक्स माइनस वाई, इसके डिनोमेटर में कुछ नहीं है, मतलब 1 क्रॉस मल्टीप्लाई करो. सो 1 इंटू ब्रैकेट एक्स माइनस वाई, एंड यहाँ पे आएगा 1 इंटू 1. सो 1 इंटू ब्रैकेट इज द सेम थिंग, दैट इज एक्स माइनस वाई, एंड 1 इंटू 1 इज 1. सो दिस इज योर इक्वेशन नंबर, ओ माई गॉड, 8 नाउ. एंड नाउ यू हैव टू सॉल्व द इक्वेशन नंबर 7 एंड 8 टू गेट द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई. ओके, you see now we are having very simple equations with us, so we can solve by our regular steps also. okay, तो अभी आगे का आप कर सकते हो आराम से, because आगे का करना बहुत simple है. ठीक है ना, चलो now you see the third sum that will be you for your homework, and third sum में एक मैंने hint दिया है कि substitution करने के बाद तुम लोग को वहाँ पे अदला बदली केस मिलेगा, तो जिसको हम लोगों ने 1.1 में 6th sum में solve किया हुआ है. ठीक है, तो यू कैन रिकॉल दो स्टेप्स फ्रॉम, यू कैन रीवॉच दैट वीडियो अगेन टू अंडरस्टैंड द अदला बदली वाला केस. ठीक है, अभी यहाँ पे बिफोर गोइंग टू दिस पर्टिकुलर सम, मैंने पहले क्या किया था कि 3/4 इज द होल फ्रैक्शन एंड आई सेपरेटेड द न्यूमरेटर पार्ट, राइट? सो आई सेपरेटेड द न्यूमरेटर पार्ट लाइक दिस, करेक्ट है? दिस इज द सेपरेशन ऑफ न्यूमरेटर पार्ट. बट वॉट आई कैन डू इज आई कैन सेपरेट द डिनोमिनेटर पार्ट एज वेल. ठीक है, आई कैन सेपरेट द डिनोमिनेटर पार्ट एज वेल. ठीक है, घुमा फिरा के वही करना है और कुछ अलग करना नहीं है. लेकिन यहाँ से अभी 4 नीचे खींचो, मतलब 4 बाहर खींचो, तो ये 4 बाहर आ गया. ठीक है, ऊपर 3 बचा, यहाँ पे कुछ नहीं, मतलब 1. तो दोनों का ऑपरेशन कुछ अलग ऑपरेशन नहीं है, फर्स्ट ऑफ ऑल. ठीक है, दोनों ऑपरेशन कुछ अलग ऑपरेशन नहीं है. ओके, तो चलिए करते हैं. ठीक है, एकदम सिंपल है. यहाँ पे यू कैन सी देर इज 1/3x + y, 1/3x - y. ठीक है, यहाँ पे देखिए ये दिस इज द पार्ट 1/3x + y एंड दिस इज 1/3x - y. तो कॉमन पार्ट अपने को मिल गया, ये कॉमन है और ये कॉमन है. ठीक है, तो हाउ टू राइट दिस होल थिंग, तो मैं थोड़ा सा सेपरेशन करके बताता हूँ. यहाँ पे तो सेपरेशन की एज सच कोई नेसेसिटी नहीं है, तो ये वाला इक्वेशन मैं एज इट इज लिखता हूँ. ठीक है, इज इक्वल्स टू 3/4. यहाँ पे हम लोग सेपरेशन कैसे करेंगे, 1/2 को बाहर निकालेंगे, देर इज अ डिनोमिनेटेड 2. 1/2 को बाहर निकाला तो ऊपर यहाँ पे रहेगा 1/3x + y. ठीक है, माइनस यहाँ से भी 1/2 को बाहर निकालेंगे तो ऊपर बचेगा 1/3x - y. ठीक है, सो इन दिस वे वी कैन सेपरेट द कोएफिशिएंट फ्रॉम द वेरिएबल पार्ट. एंड नाउ वी विल व्हाट डू, वी विल पुट द सब्स्टिट्यूशन, पुट a इज इक्वल्स टू, और वी कैन से वी विल स्टार्ट विद 1/3x + y इज इक्वल्स टू a, एंड 1/3x - y इज इक्वल्स टू बी.
ओके सो लेट्स सब्स्टिट्यूट ओके लेट मी गिव द एरोज प्रॉपरली सो दैट यू विल नॉट गेट कन्फ्यूज चलो फॉलो द एरोज तो यहाँ पे आएगा ए प्लस बी इज इक्वल्स टू 3/4 ओके वी कैन नेम दिस एज इक्वेशन नंबर 3 एंड यहाँ पे क्या आएगा यहाँ पे आएगा 1/2 इंटू ए राइट ये पूरा जो पार्ट दिख रहा है ना ये पूरा फ्रैक्शन मतलब ए है ठीक है इसके लिए ए गया उसकी जगह पे माइनस 1/2 इंटू बी इज इक्वल्स टू माइनस 1/8 सो आफ्टर मल्टीप्लीकेशन दिस विल लुक लाइक ए बाई टू माइनस बी बाई टू इज इक्वल्स टू माइनस 1/8 इक्वेशन नंबर 4 ठीक है Now we can simplify these equations and you see there is this fraction 4 so what we can do is we can multiply or you can also name this afterwards matlab multiply वगैरह करने के बाद भी दे सकते हैं multiply equation number 3/4 ताकि वो थोड़ा simplify हो जाए तो ये आ जाएगा 4a plus 4b और ये सबको पता है कि 4 और ये cancel होने वाला है 3/4 into 4 ये cancel होगा right ठीक है तो यहाँ पे बचने वाला है 3 इसको नाम दे देंगे इक्वेशन नंबर 5 ठीक है और यहाँ पे देखो मैंने जैसे बताया था 2 2 8 ठीक है तो ये चारों भी मतलब ये मल्टीपल है तो यहाँ पे वी विल सिलेक्ट द बिगर नंबर राइट ये 8 को हम लोग सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे मेरा स्टेटमेंट क्या आएगा कि मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर 4/8 ठीक है 8 से मल्टीप्लाई करेंगे और अभी देखो उससे क्या होगा 8 इंटू थोड़ा दूसरा कुछ यूज करता हूँ अरे डार्क हो गया सो हियर इट इज 8 इंटू ए बाय 2 माइनस 8 इंटू बी बाय 2 एंड हियर इट इज 8 इंटू माइनस 1/8 So this will become 2 4za. This is also become 2 4za and this 8 and 8 will get cancelled. So the answer will become 4a minus 4b is equals to minus 1. Equation number 6. Okay? So now we have to deal with equation number 5. Okay, this is our final equation to be dealt with. Equation number 5 and equation number 6. ठीक है सो आई होप यू गाइज कैन सॉल्व दिस इक्वेशंस एंड यू कैन गेट द वैल्यूज ऑफ ए एंड बी एंड यू कैन बिकॉज दिस इज क्वाइट सिंपल लेट मी टेल यू 4a प्लस 4b इज इक्वल्स टू 3 एंड 4a माइनस 4b इज इक्वल्स टू माइनस 1 ऑलराइट सो जो अपने तीन रूल्स है ना बेसिक उन्हीं बेसिक रूल्स को आप यूज करो और इसको सॉल्व करने का ट्राई करो So at the end of this you will get the values of a and b okay main values batata hu kya aayega wo to aap baad mein jaake recheck kar sakte ho these are the two values which you will get after solving a is equals to 1/4 and b is equals to 1/2 but wait this is not the end of sum because you have to resubstitute this thing also so you will say but a is equals to 1 upon 3x plus y will put the value 1/4 okay I hope you can solve the next part of it let me solve the one so that you can solve it afterwards for the b now cross multiply karenge yahan pe 1 into this entire bracket 3x plus y and yahan pe 1 into 4 so we'll get 3x plus y 4 1s are 4 okay so This is the another equation which you are getting. Oh my god, this is 6th and this after it will become 7th. Okay. And again you have to solve with B also. So chalo main wo bhi karke batata hu. B is equals to 1 upon 3x minus y and you are having the value of B as 1/2. 1 upon 3x minus y and we will do again the cross multiplication thing. So finally after cross multiplying this thing you will get this stuff. This is equation number
सॉरी इट वॉज सेवेंथ नो प्रीवियसली देन इट इज एट. ओके सो यू आर हैविंग टू इक्वेशंस इन द फॉर्म ऑफ एक्स एंड वाई, टू सिंप्लीफाइड इक्वेशंस, दैट इज इक्वेशन नंबर सेवन एंड इक्वेशन नंबर एट. ओके सो आफ्टर सॉल्विंग दीज टू इक्वेशंस यू विल गेट द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई डेफिनेटली. ओके सो यू कैन ट्राई बाय योरसेल्फ गाइस.